राधिका सल्फर है। ओके, अच्छा आपको क्या तकलीफ थी मैडम? सर मुझे ना नेक में बहुत पेन था और कमर में भी बहुत दर्द था, पेट में। अच्छा, ये कब से था मैम? सर ये 3-4 साल तो हो गए मुझे। 3-4 साल से था? हाँ जी सर। अच्छा, कहाँ से आए आप? सर मैं बदलापुर से आई हूँ। बदलापुर से आए। हाँ। आपने कहा मैडम यूट्यूब पे देखा मेरा? हाँ सर, यूट्यूब पे देखा आपका। हाँ। बहुत वीडियो बहुत लाइक थे, तो वो देख के सर हम फिर आ गए आपके पास। अच्छा, आइए मैम, आपको ट्रीटमेंट देता हूँ मैं। श्वास की, सो, रिलैक्स। ये छोड़ो। सांस लीजिए, छोड़िए। बस।
अच्छा, अपना सेकंड सेशन था, हाँ। तो अभी कैसा लग रहा है आपको? बहुत सर, अभी बहुत रिलीफ लग रहा है मुझे। हाँ। मतलब मानो तो 70-80% तो मुझे रिलीफ ही लगा है अभी, क्योंकि चलने में भी मुझे प्रॉब्लम था। हाँ। और उठने में बैठने में मुझे बहुत दर्द होता था कमर में भी। अच्छा तो अच्छा। आज बहुत अच्छा महसूस हो रहा है मुझे। ओके ओके, ट्रीटमेंट से सेटिस्फाइड है आप मैम? हाँ सर, बहुत अच्छा लग रहा है। ओके, थैंक यू मैम। ओके, थैंक यू सर, थैंक यू सर।